नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, स्वस्थ शरीर पाने के लिए पाचन ठीक होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। हम जो भी कुछ खाते हैं और उसे पाचन तंत्र तक शरीर में पहुंचाते हैं। पाचन तंत्र भोजन को ऊर्जा में बदलकर शरीर को पोषण और शक्ति देता है और हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। पाचन क्रिया कमजोर हो जाने पर खाया पिया अच्छे से पचता नहीं और शरीर को अनावश्यक पोषक तत्व नहीं मिलते हैं। खराब पाचन से शरीर की इम्यूनिटी कमज़ोर होने लगती है, जिस कारण बीमारियों होने की संभावना बढ़ जाती है। अनहेल्दी लाइफस्टाइल और खाने पीने की बुरी आदतों का प्रभाव हमारे डाइजेशन पर पड़ता है। पाचन शक्ति कमज़ोर होने पर पेट में गैस, कब्ज, अल्सर, मोटापा, दुबलापन, बदहजमी, पेट और लीवर की बीमारियां होने का भी खतरा अधिक होता है। तो दोस्तों, इसलिए ज़रूरी है कि पाचन क्रिया को ठीक करने के लिए हम कुछ ऐसे घरेलू नुस्खों को आजमाएं और ऐसा कुछ ट्राई करें जिससे हमारी पाचन प्रक्रिया सुचारू रूप से चलती रहे, जिससे खाना पचाने में दिक्कत ना हो। क्योंकि अगर खाना पचाने में दिक्कत हुई तो उससे आपका फैट भी बढ़ेगा और आपके शरीर में बीमारियों का भी घर बना रहेगा। तो दोस्तों, अब आपको सबसे पहले ये जानने की ज़रूरत है कि आखिर पाचन क्रिया के कमज़ोर होने के आखिर कारण क्या है। तो सबसे पहले जान लेते हैं इसके कारणों को। तो दोस्तों, इसके जो मेन कारण है वो है बेवक्त खाना खाना, नींद को पूरी ना लेना, तनाव अधिक लेना, जल्दी जल्दी खाना खाना, फास्ट फूड का इस्तेमाल आजकल बहुत ज़्यादा होता है, तो वह भी बहुत बड़ा एक पॉइंट है खराब पाचन क्रिया का। इसके अलावा शारीरिक क्रिया कम होना। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो ऑफिस में बैठकर काम करते हैं, तो उनका काम ही इस तरह का होता है जिसमें उनको बैठक की आवश्यकता होती है। और उन काम में उनका केवल मानसिक क्रिया सुचारू रूप से चलती है, ना कि शारीरिक क्रिया। तो ऐसी स्थिति में भी पाचन क्रिया कमजोर होने लगती है। एक ही जगह कई घंटे लगातार बैठकर काम करने की वजह से यह समस्या बहुत अधिक रूप से होती है। तो चलिए दोस्तों, अब जानते उन देसी घरेलू नुस्खे और उपायों के बारे में जो आपकी पाचन शक्ति को बढ़ाने में बहुत अधिक मददगार होंगे। तो दोस्तों, पहला उपाय है एक छोटा टुकड़ा अदरक लें, इस पर नींबू का रस डालकर इसे चूसें। इस घरेलू नुस्खे से पाचन क्रिया आपकी बढ़ जाएगी। दूसरा उपाय है काला नमक, जीरा और अजवाइन बराबर मात्रा में लें और मिक्स करके इस मिश्रण का 1 चम्मच पानी के साथ लें। अजवाइन के पानी में भी पाचन मजबूत होता है, तो आप चाहें तो उसे भी ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा इलायची के बीजों को पीसकर चूर्ण बना लें और बराबर मात्रा में मिश्री में मिला लें। 3 ग्राम मात्रा में से देसी दवा दिन में से 2 से 3 बार कम से कम आप अवश्य खाएं, उससे आपको जरूर रिलीफ होगा। इसके अलावा दोस्तों, आंवले का पाउडर, भुना हुआ जीरा, सौंठ, सेंधा नमक, हींग और काली मिर्च, इसकी छोटी छोटी वड़ी बनाकर इसका सेवन करें। मतलब आप इसको छोटी छोटी मात्रा में लें, इनका मिश्रण तैयार करें, उसके बाद आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा जो दोस्तों एक सबसे इम्पोर्टेंट बात है वह है नियमित रूप से आपको एक्सरसाइज और योगा करना है, जिससे आपका खराब पाचन की समस्या से आप निजात जरूर पाएंगे। अगर आप योगा नहीं कर सकते तो सुबह शाम सैर करने अवश्य जाएं। इसके अलावा साइकिलिंग या फिर स्विमिंग और दौड़ भी आप लगा सकते हैं। योगा में भी कुछ ऐसे आसन होते हैं जो पाचन क्रिया को सुधारने में बहुत अधिक आपकी मदद कर सकते हैं, जैसे हलासन, धनुरासन, नौकासन, भुजंगासन। तो दोस्तों, ये सारे वो योगा है जिसके सहायता से आपकी पाचन क्रिया बहुत ही ज़्यादा दुरुस्त हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों, कुछ और उपाय भी है जो आप इस पाचन प्रक्रिया को बढ़ाने के लिए कर सकते हैं। दोस्तों, संतरे का रस पीने से पाचन क्रिया दुरुस्त होती है। इसके अलावा अंकुरित गेहूं, मूंग दाल और चने की दाल से भी पाचन शक्ति बढ़ेगी, तो आप इनका सेवन अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। और इसके अलावा पाचन प्रक्रिया को दुरुस्त करने के अलावा मूंग दाल और चने की दाल
हमारे हेल्थ के लिए भी और भी कई ज़्यादा विटामिन प्रोवाइड करती है, तो इसको आप जरूर शामिल करें। इसके अलावा तांबे के बर्तन में रखा हुआ सुबह खाली पेट पानी पीने से भी पाचन शक्ति बढ़ती है। विटामिन सी और फाइबर युक्त चीज़ें खाने से डिजेशन यानी कि डाइजेशन की प्रॉब्लम से आपको छुटकारा मिल सकता है। इसके अलावा पाचन प्रक्रिया सुधारने के लिए सलाद आप अधिक खाएं। सलाद में आप टमाटर, काला नमक और नींबू का प्रयोग करें। पाचन शक्ति बढ़ाने के लिए पानी अधिक पिएं। यह बहुत ज़रूरी हो जाता है दोस्तों। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि पानी को एक लिमिटेड वे में यूज़ करते हैं, जबकि पानी शरीर के लिए इतना बेनिफिशियल होता है कि जितना अधिक हम पानी पी सकते हैं उतना ही शरीर को फ़ायदा होता है। पानी से कोई शरीर को नुकसान नहीं होता है। तो आप में से जितने भी लोग पाचन की प्रक्रिया से पीड़ित हैं तो उनको पानी अधिक मात्रा में पीना चाहिए। खाना खाने से आधा घंटा पहले आपको गुनगुना पानी पीना चाहिए। इससे पाचन बहुत अधिक मजबूत होता है। इसके अलावा पुदीने का प्रयोग पेट की कई बीमारियों के उपचार में होता है। रोजाना पुदीने का सेवन करने से पेट की बीमारियों से भी आपको छुटकारा मिल सकता है। और हरी सब्जियां, पालक, मेथी पाचन सुधारने का एक बहुत ही अच्छा स्रोत माना गया है। इसके सेवन से कब्ज का उपचार और शरीर को जरूरी पोषण मिलता है। तो इस चीज को भी आप अपनी डाइट में शामिल करें जिससे आपका पाचन मजबूत हो सके। मूली का सेवन भी पेट में गैस की समस्या में रामबाण इलाज है। मूली पर काला नमक लगाएं और सलाद जैसे खाएं। मूली की सब्जी और रस पीने से भी बहुत फायदा होने वाला है। इसे रात को ना खाएं, बस इस बात का जरूर ध्यान रखें, आपको इसे सुबह ही खाना है। और दोस्तों अगर आप फलों का इस्तेमाल करते हैं अपने खाने में तो वह तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, क्योंकि फलों में पपीता, अमरूद, अंजीर, संतरे और अनार को जितना अधिक आप खाएंगे उतना आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि इनमें फाइबर की मात्रा अधिक होती है जिससे पाचन क्रिया ठीक होगी और आपका पेट भी बहुत साफ रहने वाला है। तो दोस्तों यह थी वह जानकारी जिसके माध्यम से आप इन उपायों को अपनाकर अपनी पाचन प्रक्रिया को दुरुस्त कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको मेरी यह जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और ऐसी ही रोज़ नई वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।